मेरा नाम बटुक महाराज सरकार और मैं जो दिखाया हूँ कीर्तन विष्णु भगवान का रोज होता है। तो आपको जो भी कीर्तन कराना, दुर्गा जी के मंदिर के लगे विष्णु भगवान का मंदिर है, कीर्तन होता है बहुत बढ़िया। ओम नमो भगवते वासुदेव लक्ष्मी नरसिंह सीताराम सीता सब, तो बड़ा दिव्य होता है, बहुत भीड़ हो जाता है। तो चलते ले चले आपको दिखाने। जय श्री राम। जय। ये विष्णु भगवान का मंदिर है और ये गुरुवार के दिन यहाँ पूजा होता है और कीर्तन होता है। मंगलवार को भी और शनिवार को भी कीर्तन होता है। तो यहाँ कीर्तन भी कराना हो तो आप करा सकते हैं। यहाँ पंडित जी अपना कीर्तन आपका कर देंगे। विष्णु भगवान का है, ठाकुर जी बहुत बहुत बढ़िया है, दिव्य दर्शन करिए। सभी को नमस्कार, बटुक महाराज सरकार। तो मैं आपको जो चीज़ दिखाया वो रियल का रोज कीर्तन होता है। तो मेरा वीडियो शेयर करिए, लाइक और कमेंट करिए। तो एक मेरा भाई है, जय श्री राम बोलना चाहता है। जय श्री राम। जय श्री राम, जय श्री राम। आप लगाते हैं क्या?